हाय गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल टेक्नोलॉजी। देखो दोस्तों, आप में से बहुत सारे भाई लोग मुझे कमेंट करके पूछ रहे थे एचपी पैविलियन गेमिंग लैपटॉप का साउंड क्वालिटी टेस्ट वीडियो कब आ रहा है। तो चलिए दोस्तों, लेकर आ गए आपके पास एक और नई वीडियो जहां हम बात करने वाले एचपी गेमिंग पैविलियन dk0268tx लैपटॉप का साउंड क्वालिटी टेस्ट का वीडियो, और साथ ही साथ आपको ये भी बताएंगे कैसी इसकी स्पीकर की परफॉर्मेंस। और अगर आप ये लैपटॉप लेने के बारे में सोच रहे हैं तो आप ये वीडियो को पूरा देखें, क्योंकि यहाँ पर हम लोग करने वाले इस स्पीकर की टेस्टिंग और बताते हैं आपको कैसी है इसकी परफॉर्मेंस। तो चलिए शुरू करते हैं। इसके लिए दोस्तों सबसे पहले हम आपको ले चलते हैं अपनी सेटिंग पर, और आपको अपने जो स्पीकर की जो लाउडनेस है वो 90 पर सेट कर लेते हैं। तो आप देख सकते हैं यहाँ पर हम लोग अपने स्पीकर्स का जो सेटिंग है वो 90 पर कर चुके हैं, और मैं आपको तुरंत ही अपने YouTube पर लेके चलता हूँ, और जहाँ आपको इसकी म्यूजिक का क्वालिटी का साउंड का टेस्टिंग पता चलता है। Close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And we'll go through the wastelands, through the highways, and on we'll go.
दोस्तों अगर आप लोग यहाँ तक वीडियो को देख रहे हो तो आप लोगों को पता चल ही गया होगा इसके साउंड क्वालिटी के बारे में। अब आप लोग मुझे कमेंट करके बताइए कि आप लोग को कैसा लगा इसकी स्पीकर की क्वालिटी। और मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में। अगर आप चैनल पर नए हो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि मैं आपके लिए इसी तरह से टेक्निकल वीडियोज़ लेकर आता रहता हूँ। इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।